ग्राम पंचायत केसरई में 2013 के पहले से बने खड़ंजा मार्ग का गोड़ पुलिस की निगरानी में दोबारा हो रहा मरम्मत कार्य। रणधीर यादव ग्राम प्रतिनिधि प्रधान द्वारा केसरई गांव में खड़ंजे की हो रही थी रिपेयरिंग, जबकि गाटा संख्या 266, 267, 268 जो कि ग्राम सभा की जमीन से होकर लगभग 25 वर्षों से पूर्व बना हुआ था। रणधीर यादव ग्राम प्रतिनिधि प्रधान द्वारा जिसका पुनः खड़ंजे का निर्माण करवाना है, लेकिन मामला ये सामने आ रहा है कि गांव के ही कुछ दबंग लोगों द्वारा जबरदस्ती सरकारी काम में रुकावट डाली जा रही है। पुलिस मूक दर्शक बनकर खड़ी देख रही थी और वहीं दबंगों द्वारा खड़ंजा निर्माण सामग्री को भी इधर उधर फेंक कर नुकसान किया जा रहा है। रणधीर यादव ग्राम प्रतिनिधि प्रधान द्वारा शिकायत देने पर अभी तक नहीं हुई कोई कार्रवाई। ये पूरा मामला गोड़ थाना के अंतर्गत केसरई गाँव का है।